आज कोको ने मालिक का काम ही बंद कर दिया। मालिक लैपटॉप पर बिजी था और कोको चुपचाप उसे देख रहा था। कोको को इग्नोर फील हुआ। और वो धीरे से लैपटॉप के पास आया। फिर कोको कीबोर्ड पर चढ़ गया। रैंडम टाइपिंग शुरू कर दी। लैपटॉप का काम पूरा गड़बड़ हो गया। अब मुझे इग्नोर नहीं करोगे?